बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। बदलता मौसम हो या तबीयत की नासाजी, नज़ला ज़ुकाम खांसी अक्सर घर की राह पकड़ लेती हैं। इस चाय को बनाएं और ज़ुकाम खांसी को घर से भगाएं। चाय का सिर्फ 1 कप बनाने के लिए हमें जिन अशिया की ज़रूरत है वो हैं काली मिर्च, सब्ज़ इलायची, सौंफ, कलौंजी, अजवाइन, सफ़ेद ज़ीरा, लौंग, दालचीनी, बड़ी इलायची और थोड़ा सा अदरक को बारीक काट लें। एक सॉस पैन में 1 कप पानी शामिल करके इन तमाम अशिया को इसमें ऐड कर देंगे और सॉस पैन पर ढक्कन लगाकर इतनी देर तक पकाएंगे कि पानी आधा कप रह जाए। अगर आप 1 से ज़्यादा कप बनाना चाहते हैं तो आप इसी तनासब से तमाम अशिया को शामिल कर सकते हैं। दरमियानी आंच पर बर्तन को ढककर पकने के लिए रख दें। इस तरह अच्छी तरह तमाम मसाला जात का अर्क निकलकर पानी में शामिल हो जाएगा। मैंने 1 कप पानी सॉस पैन में डाला था। जब पानी पककर आधा रह जाएगा तो इसमें 1 चाय का चम्मच चाय की पत्ती का शामिल करेंगे। एक दो उबाल आ जाएंगे तो इसमें आधा कप दूध का शामिल कर दें। इसे कवर करके तकरीबन 2 मिनट तक हम पकाएंगे। मेरे चैनल पर नए आने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन बटन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। अब चाय को छान लें। स्पेशल मसाला चाय तैयार हो चुकी है। अब चाय में 2 चम्मच खालिस शहद शामिल करके अच्छी तरह मिक्स करें और गरम गरम चाय को पी लें। चाय के पीने के बाद तकरीबन आधे घंटे तक कुछ खाना पीना नहीं। जिसने भी ये नुस्खा आजमाया हमेशा दुआ ही दी। आप इसे बनाएं और अपनी दुआओं में मुझे शामिल रखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मिलते हैं एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।